हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और ये आज मिस्त्री भाइयों के लिए हैं जिनको जो है बिगनर हैं, काम सीखने वाले हैं या थोड़ा बहुत जानते हैं, ज़्यादा जानकारी नहीं है। ये सिर्फ उन्हीं के लिए हैं जो सीनियर हैं या अच्छे से नॉलेज रखते हैं, उनके लिए ये वीडियो नहीं है। क्योंकि ये जो प्रॉब्लम मैं बताने जा रहा हूँ उनको ऑलरेडी पता होती है, तो ये सिर्फ नए सीखने वाले हैं, उन्हीं के लिए हैं। ये देखिए, इस टाइप के कोई भी सेट में जहाँ पर ये इंडिकेटर लगा होता है, इस आईसी से पिन नंबर 3 पर प्रॉब्लम क्या आती है। जब ये इंडिकेटर ऑन होता है, इंडिकेटर ग्लो करता है, तो इसमें इधर प्लस माइनस सप्लाई जो है काम करना बंद कर देती है और वो नहीं बनती हैं। इधर माइनस सप्लाई बनती है, इधर प्लस सप्लाई बनती है। ये जो बनना है बंद कर देते हैं, क्योंकि इधर से है ये आईसी जो है इधर से ड्राइव वोल्टेज जो है निकालना बंद कर देती है। इसका सर्किट जो है ब्रेक हो जाता है, उसकी वजह से यहाँ पे ड्राइव वोल्टेज नहीं जाते हैं और मॉसफेट जो अपना काम नहीं करते हैं, ऑपरेट नहीं होते हैं। तो इस केस में क्या करना होता है, इसका जो सेंसिंग सिस्टम होता है उसको हमें बंद करना होता है। जो ये सिग्नल इस तक जाता है, तो हम क्या करेंगे उसके लिए इधर ये देखिए 1 2 3, ये 3 नंबर पिन पर ये जो है इधर इंडिकेटर लगा हुआ है। इस सिरे से कहीं पे भी इधर ज्वाइंट कर दीजिए, इधर कर दीजिए, इधर एक 22 ओम की, 15 ओम की, 47 ओम की कोई भी रेजिस्टेंस वगैरह है, इस 3 नंबर पिन से इधर ग्राउंड कर दीजिए, जिससे ये इंडिकेटर जो है जलना बंद हो जाएगा और ये आईसी जो है इसको सिग्नल मिलना बंद हो जाएगा और ये ड्राइव वोल्टेज आउट करेगी। और ये हमारे मॉसफेट जो हैं इधर लगे हुए होते हैं वो ऑन हो जाते हैं और इधर प्लस माइनस वोल्टेज बनना स्टार्ट हो जाता है और ये सर्किट जो है काम करना शुरू कर देता है। इस केस में होता क्या है, आवाज़ जो है आना बंद हो जाती है अपने आप। मान लीजिए थोड़ा देर सेट चलता है, 5 मिनट चला, 2 मिनट चला, आधा घंटा चला, उसके बाद सेट जो है बंद हो जाता है। सिर्फ इस प्रकार के केस में ही ये होता है कि इंडिकेटर आने लग जाता है और वोल्टेज जो है ड्रॉप हो जाते हैं और सेट काम करना बंद कर देता है, जो आवाज़ का काम होता है। क्योंकि इधर जो है सप्लाई हमारे प्लस माइनस सप्लाई नहीं बनती है, पॉजिटिव और नेगेटिव। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर आपका इस वीडियो से कुछ अच्छा हुआ है, कुछ सीखने को मिला है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो इस प्रकार की इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू।